हेलो दोस्तों, देख लीजिए ये पंखा किस तरह से आवाज़ करता है। देख लीजिए, इसको लगा दिखाता हूँ आपको। ये दोस्तों कच कच करके आवाज़ कर रहा है। आज इस प्रॉब्लम को दोस्तों हम सॉल्व करके आपको दिखाने वाले हैं और साथ में आपको बताने वाले हैं इस प्रॉब्लम कहाँ कहाँ से आता है दोस्तों, और क्यों होता है इसका प्रॉब्लम। ऐसे जो आवाज़ होता है, साउंड होता है फैन चलते वक्त। सबसे पहले हम क्या करेंगे, इसका जितना नट वगैरह है इसको खोल लेंगे। देख लीजिए कनेक्टर का नट है, इसको खोल लेंगे। इस प्रॉब्लम को दोस्तों आपको 5 मिनट में हल करके दिखाएंगे, इसको किस तरह से हल किया जाता है, इस प्रॉब्लम को सॉल्व किया जाता है। इसका कनेक्टर को अलग करके कैपेसिटर को अलग कर लेंगे। उसके बाद इस फैन को हमको खोलना पड़ेगा। तो 3 गो नट रहता है सिंपल, इसको 3 गो नट को आपको खोलना पड़ता है टेस्टर की वजह से, पेचकस की वजह से, जिसमें आपको जिस तरह से अच्छा लगे खोल सकते हैं आप। देख लीजिए हम हथौड़ी की वजह से सहायता लेके दोस्तों उसको खोल के अलग कर रहे हैं। देख लीजिए ये हमारा अलग हो चुका है। आपको दिखा देता हूँ। पहला बात दोस्तों, बेरिंग खराब होने का चांस रहता है। देख लीजिए बेरिंग बिल्कुल ओके है, लेकिन फिर भी हम बेरिंग को चेंज कर देंगे क्योंकि इसके अंदर कचरा जा चुका है। बाद में दिक्कत करेगा, फिर आवाज़ करेगा। देख लीजिए उसके बाद हम इसको अलग करेंगे। इससे पहले देख लीजिए इसको ठोक के इस तरह से अलग करना होता है। आपको दिखा देता हूँ यहाँ पे प्रॉब्लम यहाँ कहाँ से आता है। ये जो यहाँ पर देख रहे दोस्तों, उसका साफ्ट वो कट चुका है और नीचे दब चला गया है। नीचे जो उसका घाट बना रहता है, उस घाट को काटते हुए बेरिंग नीचे गया है, इसीलिए प्रॉब्लम आ रहा है। पीछे साइड भी थोड़ा साफ्ट इसका अंदर दोस्तों वो घिस चुका है। तो इसका दोस्तों फ्री में इसका हम सॉल्यूशन निकालेंगे साफ्ट का। और अगर बेरिंग चेंज करेंगे दोस्तों, बेरिंग का पैसा अलग से लग सकता है आपको। तो चलिए इसका हम क्या करेंगे, फटाफट साफ्ट में दोस्तों कट लगाएंगे। कट लगाने के लिए सिंपली आपको क्या करना पड़ेगा, रुखानी की मदद से, जो होता है छेनी हथौड़ी बोलते हैं देसी भाषा में, उससे आपको कट लगाना पड़ेगा। देख लीजिए हम यहाँ पे लकड़ी पे रख दिए। लकड़ी पे रखना दोस्तों और हल्का सा सून रखना है, मतलब कॉइल को अटैच नहीं करना है तो फिर पे झड़ जाएगा। देख लीजिए इस तरह से हम कट लगा रहे हैं। पूरे चारों ओर से कट लगाना दोस्तों, और हथौड़ी की मतलब हल्का चोट मारना। ज़्यादा चोट मारने से ज़्यादा कट लग जाता है, फिर बेरिंग हमारा बैठेगा नहीं। देख लीजिए पीछे साइड में भी इसका कट लगा लिए कुछ इस प्रकार से। दोनों साइड हमारा बेरिंग लग के और कट लग के दोस्तों हमारा ओके हो चुका है। उसके बाद हम बेरिंग को चेंज कर लेंगे। बेरिंग कस्टमर का कहना है कि बेरिंग चेंज कर दो, बेरिंग में कचरा जा चुका है, इसीलिए हम इसको बेरिंग भी चेंज कर लेंगे। तो हमारा ज़्यादा खर्च नहीं आएगा दोस्तों, क्योंकि हम कट लगाएं बेरिंग साफ्ट पे। साफ्ट बदलते तो थोड़ा खर्च बढ़ सकता था, इसीलिए हमने क्या किया, साफ्ट में मतलब कट लगा दिए। तो इस प्रकार से हमारा साफ्ट सही हो चुका है। उसके बाद हम बेरिंग को इस तरह से पुलर की मदद से इजीली बाहर निकाल लेंगे। इस प्रकार से देखिए साहब, जैसे आप देख सकते हैं टाइट करते ही बेरिंग हमारा बाहर आ जाता है। पुलर आने के बाद बहुत सुविधा हो गया दोस्तों बेरिंग निकालना, पहले बहुत दिक्कत हो रहा था। हम नया बेरिंग लगाए दोस्तों, ये 6202 है। हथौड़ी की मदद से हल्की हल्की चोट मार के दोस्तों इसको अंदर मतलब बैठा देंगे तो हमारा चल जाएगा बेरिंग अंदर। देख लीजिए कुछ इस प्रकार से ये चला गया। उसके बाद घुमा के देख लेंगे तो हमारा बिल्कुल ओके है, कहीं कोई दिक्कत नहीं है। उसके बाद हम 6201 जो नीचे की ओर रखता है उसको हम लगाएंगे। यहाँ पे देख सकते हैं इसको थोड़ा साफ कर लेना पड़ता है, क्योंकि इस अंदर मतलब धूल मिट्टी वाला गिरीस रहता है, वो बाद में बेरिंग को ख़राब कर देता है। इसीलिए इसको भी हम साफ करके उसके बाद बेरिंग को रख के सिंपली हथौड़ी की मदद से ठोक के बैठा देंगे। तो बिल्कुल हमारा ओके हो चुका है दोनों बेरिंग लगा कर दोस्तों। उसके बाद हम क्या करना है, पंखा को फिटिंग करना है। फिटिंग करने के लिए पहले क्या करेंगे, थोड़ा सा रोटर को साफ करना पड़ेगा, क्योंकि जंग लग के थोड़ा मतलब घिसने के कारण जंग लग गया है। तो रेग मार्क की मदद से इसको इस तरह से साफ कर लेंगे फटाफट। थोड़ा वीडियो फास्ट करेंगे। देख लीजिए साफ कर लिए इस तरह से, और थोड़ा कपड़े में इसको पोंछेंगे तो हमारा बिल्कुल ओके हो चुका है। चलिए इसको आप दिखा देता है। यहाँ पे दोस्तों एक वायर लगाना पड़ेगा हमको, क्योंकि जो वहाँ का जो घाट वो कट चुका है, तो वह बेरिंग नीचे जा रहा था, इसलिए मतलब फिटिंग नहीं होगा सही से। इसलिए हम क्या करेंगे, एक इस तरह से 0.75 या 5 mm का वायर इस तरह से काट के दोस्तों आपको लगाना पड़ेगा उसमें। आपको जैसे दिखाता हूँ वैसे खींचेगा। ये बहुत लोग नहीं बताते हैं, मैं खास करके बताता हूँ दोस्तों। इसे यूज बहुत मैं करता हूँ, क्योंकि इसका बेरिंग जो नीचे नहीं जाता है तो हमारा बेरिंग सही जगह पे मतलब बैठा रहता है, वो और कहीं जाएगा नहीं। देख लीजिए इस तरह से हम लगा लेंगे तो बेरिंग हमारा नीचे नहीं जाएगा, वो वायर के ऊपर में ही घूमेगा बेरिंग दोस्तों। तो इससे हमारा दिक्कत मतलब साफ और कटेगा भी नहीं और ना ही ख़राब होगा जल्दी। देख लीजिए इसको हम इस तरह से लगा लिए। उसके बाद हम इसको फिटिंग करेंगे। फिटिंग करने के लिए रोटर को पहले लगाना पड़ता है। देख लीजिए रोटर को थोड़ा अच्छे से देख लेंगे चार साइड से बैठा है नहीं बैठा है। देख लीजिए इसको लगा लिए। उसके बाद हम इसका स्प्रिंग लगाएंगे। स्प्रिंग लगाना ज़रूर लगाना दोस्तों, भूलना नहीं, तो फिर आपका पंखा फ्री नहीं रहेगा, मतलब घूमेगा नहीं सही से, ऊपर नीचे बैठ जाएगा। देख लीजिए इसको हम इस तरह से फिटिंग कर लिए कुछ इस प्रकार से। उसके बाद ऊपर वाला जो कवर है उसको लगाएंगे और हथौड़ी की वजह से हल्का करके चोट मार के इसको दोस्तों बैठाना पड़ता है, क्योंकि बहुत सारा एल्यूमिनियम बॉडी जल्दी जाता नहीं है। देख लीजिए इसको इस तरह से एक पुल्ली की मदद से
टाइट करके अच्छे से बैठा देंगे तो हमारा सही जगह में बैठ जाएगा। उसके बाद हमको तीनों नट को कस लेना पड़ता है। थोड़ा वीडियो को फास्ट किया दोस्तों क्योंकि वीडियो लंबा नहीं हो। देख लीजिए इस तरह हमने कस दिया तीनों नट को। उसके बाद आपको दोस्तों दिखाऊंगा इसका फ्री। देख लीजिए कितना फ्री हो चुका है। हाथ से एक बार घुमाने से कितना तेज़ घुमा दोस्तों। देख लीजिए तीनों वायर है अलग, रनिंग, स्टार्टिंग और कॉमन। इसको पहले हम दोस्तों सीरीज लैम्प से चेक कर लेंगे कहीं बॉडी ग्राउंड तो नहीं है। देख लीजिए आपस में सब बताता है लेकिन बॉडी अर्थ नहीं है, बिल्कुल ओके है दोस्तों। कभी कभार क्या होता है पेपर झाड़ने के कारण बॉडी अर्थ आ जाता है, तो इस सावधानी से आप बचे रहेंगे। देख लीजिए इस तरह से हम कैपेसिटर का कनेक्टर लगा के उसके बाद हम इसका लीड का जो चेक कर रहे हैं हमारा सही कंटिन्यूटी आ रहा है नहीं आ रहा है। देख लीजिए 176, उसके बाद 296। देख लीजिए इस तरह से हमारा हो गया। उसके बाद कैपेसिटर का वायर को दोस्तों रनिंग स्टार्ट से हम कनेक्ट कर लेंगे और सप्लाई देने के लिए कॉमन और रनिंग पे देना पड़ता है, तब हमारा फैन सही घूमता है। अगर तो स्टार्ट में दे देंगे तो हमारा फैन उल्टा घूमेगा, हवा नीचे की जगह ऊपर देने लगेगा। इसके बाद हम रनिंग स्टार्ट में दोनों लीड को टाइट कर लिए। उसके बाद पेचकस घुसा कर दोस्तों उसको फुल टेस्ट करेंगे हम सीरीज में लगा कर दोस्तों। उसके बाद हम डायरेक्ट मेन सप्लाई पे भी लगा कर चेक करके आप दिखाएंगे। देख लीजिए कुछ इस प्रकार से हम इसको घुमा रहे तो देख लीजिए कितना फ्री हो चुका है दोस्तों, और ना ही आवाज़ आएगा इसमें, ना कि बराबर दोस्तों आवाज़ हो जाता है, पूरा म्यूट हो जाता है पूरा आवाज़। देख लीजिए जिस प्रकार से हमारा पूरा फैन फ्री हो चुका है दोस्तों। अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर कीजिए दोस्तों। चलिए दूसरी वीडियो मिलते हैं।